डाल लेना, ये जो पेट है इसका दबना चाहिए, क्योंकि जब भी बच्चा रोता है तो उसको जो एयर जाती है वो भी अंदर जाती है, तो अंदर घूमता रहेगा। तो या तो इस तरीके से ढका देना है कंधे पे डाल के, या फिर बच्चे को बिठा ले अपनी गोद में इस तरीके से, ठीक है, आगे की तरफ झुका ले और ऐसे करके पीछे से बर्प कराए, तो इससे बच्चा शांत होता है, ठीक है। बर्पिंग इसको बोलते हैं, डगाने लेते हैं बच्चे, इस तरीके से लेते हैं। बाकी मालिश वालिश करते समय जैसे साइकिल चलाते हैं बच्चे, वैसे उस तरीके से वो करवाएं।